उसे पाकर दिखा। ये क्या हुआ? गला में पानी आ गया। राजा जी अपनी शक्तियों को कैसे कैसे लोग रहते हैं यार। क्लाइमैक्स तो हेलो गाइज, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं बहुत बढ़िया होंगे। तो गाइज एक और न्यू वीडियो लेकर आ चुके हैं फनी रिएक्शन वाला। बहुत ही अच्छा रिएक्शन आया है। आप लोग पूरा वॉच कीजिए। इंट्रो तो देख ही लिए होंगे कितना भयानक है, तो पूरा वॉच कीजिए और लास्ट में कमेंट करके ज़रूर चाहिएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा और किस टाइप में और वीडियो चाहिए, ये ज़रूर कमेंट कीजिएगा। थोड़ा सा प्रॉब्लम चल रहा है उसके चलते, और एक वीडियो थोड़ा सा लेट से आ रहा है। फरवरी के बाद आप लोग को लगातार वीडियो मिलता रहेगा, ठीक है ना? तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर जाइएगा। आप भी हंसिए और दोस्त को भी हंसाइए। वीडियो शेयर कर दीजिएगा दोस्त, और कमेंट करके ज़रूर जाइएगा वीडियो कैसा लगा। चैनल को सब्सक्राइब करो पहले। हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते हो, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी भी दबा देना। ठीक राजा जी अपनी शक्तियों का पूरा इस्तेमाल कर रहे हो। हक दिया, हक दिया। अब तक तो मुझे लगा सिर्फ पाद रहा है, लेकिन ना भाई, हक दिया। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार। चलो तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा, बता रहे हैं हम। राजा जी अपनी शक्तियों का पूरा इस्तेमाल कर रहे हो, लेकिन लौंडा यहाँ नहीं रुक। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अल्लाह माफ करे, बहुत मनुष्य लग रहे हो, मत करो। रहने दो, ये क्या हुआ? रहने दो, बहुत बुरे गला लग में रहे हो। पानी तौबा आ गया। तौबा तौबा, सारा मूड खराब कर दिया। ये क्या हुआ? गला में पानी आ गया। अल्लाह माफ करे, बहुत मनुष्य लग रहे हो, मत करो। रहने दो, रहने दो, बहुत बुरे लग रहे हो। तौबा तौबा तौबा। भगवान कसम, क्या प्रोग्राम दिखा दिया तूने। सच कहो, जिंदगी में 2 बार खुश हुआ हूँ। एक दिन जब देश को आजादी मिली थी, और एक दिन आज। अरे बेटे, तुझे थकान नहीं लग रही क्या? ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। हक दिया, हक दिया। अब तक तो मुझे लगा सिर्फ पाद रहा है, लेकिन ना भाई, हक दिया। ये क्या हुआ? गला में पानी आ गया। भारी मिस्टेक हो गया सर, एकदम ब्लंडर हो गया। जिया, अगर तुझ में दम है तो उसे पाकर दिखा। ये क्या हुआ? गला में पानी आ गया। हक दिया, हक दिया। अब तक तो मुझे लगा सिर्फ पाद रहा है, लेकिन ना भाई, हक दिया। क्या रहे हैं यहाँ पे? हक दिया। अब तक तो मुझे लगा सिर्फ पाद रहा है, लेकिन ना भाई। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मुन्ना। मैं बाबा टिल्लू। अच्छा। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार। चलो तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा, बता रहे हैं। आइए देखते हैं, मजा आएगा। Ria uttered the words, "I am sorry, Babu."
नाउ ओरिजिनल हग दिया, हग दिया। अब तक तो मुझे लगा सिर्फ पाद रहा है, लेकिन ना भाई, हग दिया। मजा आया और मैंने जो मजा आया हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार। गजब बेइज्जती है।